खांसी दूर करने के लिए कुछ घरेलू उपाय। खांसी बदलता मौसम, ठंडा गर्म खाना पीना या फिर धूल या किसी अन्य चीज़ से एलर्जी के कारण हो सकती है। आज हम आपको खांसी से बचने के आसान से उपायों के बारे में बताते हैं। नंबर 1, सौंठ को पीसकर पानी में खूब देर तक उबालें, जब तक पानी 1/4 ना रह जाए। इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3-4 बार करें, तुरंत फायदा होगा। गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को भी आराम मिलता है, खांसी भी कम होती है। 1 चम्मच शहद में पीसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। 1 चम्मच अदरक के रस में 1/4 शहद और चुटकी भर हल्दी मिलाकर लेने से खांसी जल्दी ही दूर हो जाती है। ये थे कुछ टिप्स। अगर आपको भी खांसी होती है या घर में किसी को भी खांसी होती है तो इन टिप्स को जरूर इस्तेमाल करें। और ऐसी ही अच्छी अच्छी बातें सुनने के लिए हमारे पेज को फॉलो जरूर करें, ताकि आपको डेली की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।